গতকাল আমেদাবাদের দুর্ঘটনাগ্রস্ত স্থল পরিদর্শন করলেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী মোদী জানালেন আজ আমেদাবাদে পরিদর্শন করলাম ধ্বংসের দৃশ্য দুঃখজনক কর্মকর্তা ও দলগুলির সাথে সাক্ষাৎ করলাম সময়ে কাজ করে যাচ্ছেন মানুষদেরও সমবেদনা জানান তিনি তিনি বলেন আমেদাবাদে বায়ু ট্র্যাজেডিতে আমরা সবাই বিধ্বস্ত এরপরে নরেন্দ্র মোদী বিমান দুর্ঘটনায় বেঁচে ফেরা বিশ্বাস কুমার রমেশের সাথেও সাক্ষাৎ করেন के देवा विश्वास ठीक की शुने ने सर ने के, क्या, कैसे हुआ तो मैंने उसके बारे में बताया और सब हाल साल पूछा सब विश्वास अगर हम जानना चाहें कि आप थोड़ा सा बता चाहे की हादसा कैसे हुआ था क्योंकि ये एक बड़ा चमत्कार है जिस तरीके से आप वहाँ से इकलौते ऐसे शख्स हैं जो जिंदा बचे वो मेरे नजरों के सब सामने हुआ था मेरे खुद को मेरे खुद को भी बिलीव नहीं होता कि मैं कैसे उसमें से जिंदा बाहर निकला क्योंकि थोड़ा टाइम के लिए लेकर तो मेरे को लगा था कि मैं भी मरने वाला हूँ लेकिन जब मेरी आँख खुलकर मैं देखा ना तो मुझे लगा मैं जिंदा हूँ तो मैंने ट्राई किया जब मेरी सीट से वो मेरे बेल्ट निकाला मैंने वो ट्राई किया जहाँ से निकल सकते वहाँ से तो मैं निकल गया वहाँ से मेरे सामने नजरों के सामने एयर होस्टल और दूसरे आंटी अंकल सभी उसमें मेस हो गए थे सभी अच्छा थोड़ा सा बता पाए जब जैसे ही टेक ऑफ हुई फ्लाइट क्या हुआ था और अचानक से कैसे हादसा हुआ टेक ऑफ के बाद एक मिनट के अंदर ही जब टेक ऑफ हुआ ना तो सडनली तो पांच दस सेकेंड कैसे लगा जैसे स्टक हो गया वो बाद में से मेरे को लगा कि कुछ हुआ था। बाद में प्लेन में लाइट ऑन हो गई ग्रीन और व्हाइट बाद में वो पता नहीं वो प्लेन टेक ऑफ ज्यादा करने के लिए वो रेस्ट बोलते हैं क्या रेस्ट दिया होगा ऐसा कुछ और सीधा स्पीड में घुस गया जहाँ क्या था वो, वो हॉस्टल था एक हॉस्पिटल का हाँ हॉस्टल में और सब सामने में सामने सब हुआ ये ये जब फ्लाइट जब क्रैश हुई आ, उस समय हॉस्टल पे लैंड की थी उसी समय आप बाहर निकले थे नहीं क्योंकि आई थिंक मेरे को जब मेरा मैं जो साइड पे था ना वो साइड हॉस्टल पे नहीं लैंड हुई थी हॉस्टल के जो ग्राउंड फ्लोर है ना जैसे नीचे वहाँ लैंड हुई थी तो मुझे दूसरे के बारे में मेरे, मेरे को पता नहीं लेकिन मैं जहाँ लैंड हुआ था ना वो नीचे की साइड थी तो जब वहाँ थोड़ा पेज भी था प्लेन के जब बाहर तो जैसे मेरा डोर टूटा ना सब तो मेरे तो मैंने देखा ना जब सबने थोड़ा इधर पेश है मैं ट्राई कर सकता तो हूँ निकलने के लिए तो मैंने ट्राई किया निकलने के लिए तो फिर मैं निकल गया उधर क्योंकि अपोजिट साइड पे थे ना वो बिल्डिंग का वो था ना दीवार तो उधर से कोई शायद नहीं निकल सका होगा क्योंकि उधर पूरा उधर ही क्रैश हुआ था और मैं जो जहाँ था वहाँ थोड़ा पेस था फिर भी मेरे पता नहीं मैं कैसे बसा हूँ क्योंकि मेरी नज़र के सामने ही सब दो हेयर एयर हॉस्टल वो अंकल आंटो सब उधर ही सब ले आप पैदल चल के आए वहां से निकल गए हाँ और थोड़ा जब आग लगी ना मेरा लेफ्ट हैंड भी जल गया थोड़ा फिर एम्बुलेंस मेरे को उठा लेके इधर आया हॉस्पिटल में अभी अभी इलाज वगैरह कैसा हो रहा है अभी कैसा फील कर रहे हैं आप इलाज बहुत अच्छा है यहाँ के लोग बहुत सपोर्टिंग हैं बहुत अच्छा इलाज कर रहे हैं ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज आज बांग्ला নিঃসন্তান হওয়ার কারণ স্বামী বা স্ত্রী যে কেউ হতে পারেন আইভিএফ আর এক্সপার্ট কেয়ার লক্ষ লক্ষ কাপেলের স্বপ্ন সার্থক করেছে তাই হারাতে আপনাদের অবশ্যই আসতে হবে আরামবাগ আইভিএফ ফার্টিলিটি সেন্টারে এখানে চিকিৎসা করিয়ে অনেক দম্পতি সন্তানের মুখ দেখেছেন আমাদের ঠিকানা আরামবাগ বসন্তপুর আমতলা বিবেকানন্দ পল্লী দু নম্বর রেলগেটের পাশেই মোবাইল নাম্বার সেভিনে